हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ दही का चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 100 ग्राम दही, 4 से 5 लहसुन के कली, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और 2 हरी मिर्च। अब इन सबको दरदरा पीस लेंगे। मैंने इन सबको दरदरा पीस लिया है। अब हम इसे दही में डाल देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा उजला नमक। नमक आप स्वाद अनुसार ही डालें। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमारा दही का चटनी बनकर तैयार है।